HP का ये एक मॉडल है जिसमें सोल्डरिंग कीबोर्ड लगता है। मैं मॉडल का डिटेल जो है वीडियो में डाल दूंगा। तो आज का वीडियो में मैंने पुराना जो ये था कीबोर्ड था उसको मैंने निकाल दिया हूँ और एक नया सोल्डरिंग कीबोर्ड मैं इसमें इंस्टॉल कर रहा हूँ। ये जो कीबोर्ड है ये कंफर्टेबल कीबोर्ड है, देख सकते हैं सिल्वर कलर का है। तो इसको सोल्डरिंग की मदद से किस तरह से लगाया जाता है यही आज का इस वीडियो में मेन टॉपिक है। तो हमने जो है कीबोर्ड को यहाँ ऐसे लगा दिया। लगाने के बाद जो है यहाँ पे छोटे छोटे लॉक्स हुआ रहता है। तो सारा का सारा लॉक्स को मैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ कर दूँगा। ऊपर की तरफ करने के बाद इसको नीचे से कुछ पैकिंग डाल दूँगा, कोई सा भी चीज़ का अब यहाँ से पैकिंग कर सकते हैं। और इसको जो है एक एक करके मुझे प्लास्टिक की मदद से इसको यहाँ पे होल्ड कराना है। तो प्लास्टिक के लिए हम लोग हमेशा एक पुराना कीबोर्ड का की इस्तेमाल करते हैं, नहीं तो फिर और भी कोई प्लास्टिक का अगर की वगैरह ना हो तो आप कोई भी प्लास्टिक का टुकड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो सिल्वर कीबोर्ड है, तो इसका जो पुराना कीबोर्ड है उसी का मैं पार्ट लेके एक हिस्सा लेके मैं करूँगा। तो उसका पुराना कीबोर्ड का की निकाल लेता हूँ दो एक। हमारा हमेशा कोशिश रहता है कि आप लोगों को लैपटॉप डेस्कटॉप रिपेयरिंग के बारे में बताऊँ, कैसे क्या काम होता है इसको बताऊँ। तो देखते हैं इसको कैसे लगाया जाता है, बने रहिए वीडियो में। तो सबसे पहले मैंने कीबोर्ड के यहाँ पे होल्ड कराया और होल्ड कराने के बाद जो है इसमें छोटे छोटे लॉक्स होते हैं, उन लॉक्स को मैं थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे सोल्डरिंग आयरन की मदद से मेल्ट करके अंगूठे से दबा दूँगा। ये थोड़ा हेवी काम होता है, तो जो इंजीनियर को एक्सपीरियंस नहीं है वो ये सब चीज़ में हाथ ना डालने ही सही रहता है। नहीं तो सामने का जो चेस ये है, इसका जो सामने का जो प्लेट है वो पिघल जाने का चांसेस रहता है। कई बार मेरे से भी हुआ है। अगर सोल्डरिंग आयरन कहीं और दूसरी जगह टच हो जाता है तो ये दिक्कत होता है। तो देखिए यहाँ पे मैं इसको हल्के से मेल्ट करके जो है इसको लॉक कर रहा हूँ। ये टोटली आपका इसी तरह से ही लगाया हुआ रहता है। और कई कई इंजीनियर क्या करते हैं इसमें फेविक्विक डाल के इसको फिक्स करता है। तो मैं हमेशा फेविक्विक को इस तरह का चीज़ों में अवॉइड करता हूँ, क्योंकि अगर मैं फेविक्विक इसमें डाल दूँगा तो ये दोबारा जो है खोलने लायक नहीं रहेगा। तो मुझे जो है टॉप लीड चेंज करना पड़ेगा उसके बाद। लेकिन अगर आप प्लास्टिक का इस्तेमाल करेंगे तो इसको आप दोबारा से खोल पाएंगे, बस यही बेनिफिट है। तो प्लास्टिक में थोड़ा टाइम लगता है, फेविक्विक से 2 मिनट में हो जाता है। तो एक एक करके मैं जितना भी है इसका लीड्स को जो है इसको थोड़ा थोड़ा करके मेल्ट करा के इधर उधर करके लगा दे रहा हूँ। लगाते टाइम एक और चीज़ आपको हमेशा ध्यान में रखना है कि इसको फ्लैट सरफेस पर रख के लगाइएगा, नहीं तो की जो है वो नीचे की तरफ रहेगा। और थोड़ा सा प्रेस करके लगाइएगा ताकि प्रेशर थोड़ा सा रहे। अगर प्रेशर रहेगा तो तभी ये काम करेगा। देखिए मैंने वहाँ तक लगा दिया। अब यहाँ पे भी एक लॉक है, तो मैंने इसको थोड़ा दबा के जो है लॉक को ऐसे पिंच करूँगा। पिंच करने के बाद हाथ से ऐसे सपोर्ट दे दूँगा। इसका बाद जो है मैं इसको यहाँ से थोड़ा सा दबा के जो है शो कर दूँगा। थोड़ा सा दबा के जो है मैं धीरे धीरे इसको कर रहा हूँ। देखिए वहाँ से मैं जैसे ही सोल्डरिंग करूँगा तो ये जो कीज़ है ये इधर से ऊपर आ जाएगा। तो इधर वाला साइड देखिए अंदर घुसा हुआ है, लेकिन मैंने इस एरिया को थोड़ा काम किया तो ये थोड़ा थोड़ा करके ऊपर आ रहा है। तो बेसिक यही प्रोसीड्योर है, ज़्यादा कुछ है नहीं। तो सब लॉक को जो है आपको इस तरह से धीरे धीरे करना है। करने के बाद जो है इसको लगा के एक बार चेक करेंगे कि क्या होता है। हमेशा कोशिश कीजिएगा कि जितना पतला आयरन का इस्तेमाल कर सके उतना ही अच्छा है। वीडियो अनकट बनाने का पूरा कोशिश करूँगा, मैं पूरा का पूरा आप लोगों को लगा के दिखाता हूँ। देखिए मैंने यहाँ एक चीज़ किया है, ट्रैक पैड का जितना भी कनेक्टर था सबको थोड़ा टेप से सिक्योर करके रखा हूँ, क्योंकि अगर किसी तरह सोल्डरिंग आयरन जो है कनेक्टर वगैरह पर लग जाता है तो वो ख़राब हो जाता है, फिर दोबारा आपको नया कनेक्टर लगाना पड़ता है। इतना आसानी से कनेक्टर मिलता भी नहीं है। ये सब चीज़ आप थोड़ा थोड़ा ध्यान में रखिएगा जब भी इस तरह का कोई भी काम कर रहे हैं। तो ये जो कीबोर्ड है इसको मैं कर रहा हूँ, एक दो बार करके मैं उल्टा करके भी चेक करता हूँ, क्योंकि की स्ट्रोक्स जो है वो सही आना चाहिए, नहीं तो कस्टमर का एक्सपीरियंस ख़राब होगा। लेकिन हाँ, कंफर्टेबल कीबोर्ड का हिसाब से ज़्यादा आपको अच्छा ओरिजिनल टाइप का फीलिंग नहीं आएगा, ये बात भी है। और इसका ओरिजिनल कीबोर्ड का बहुत ज़्यादा दाम है, कंफर्टेबल आपको 1000 रुपये का अंदर मिल जाएगा। तो इसलिए कस्टमर बोला है ज़्यादा खर्चा नहीं करना चाहता इस लैपटॉप पे, तो उस वजह से जो है कराना नहीं चाहता। बेसिकली कीबोर्ड का प्रॉब्लम होता है, कीबोर्ड नॉट वर्किंग कंडीशन पे ही आता है, ज़्यादातर कस्टमर का कंप्लेन ऐसा ही आता है। तो ये भी सेम कंप्लेन में ही था कि कीबोर्ड इसका काम नहीं कर रहा है।
हमने जो है इसको अच्छे से लगा दे रहे हैं। इसका हिंज वगैरह भी पहले एक बार बनाया गया है, देख सकते हैं पूरा टूटा हुआ है, फिर भी सही है, कस्टमर काम करने से हो जाएगा। तो इस तरह से जो है आप सोल्डरिंग कीबोर्ड लगा सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा, मैं लगा लेता हूँ। आप लोग चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को जो लाइक कर दीजिए। धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।